अभी ये क्या कहना चाहता है? ये सुनो, मुझे कैंपिंग का एक्सपीरियंस है। क्या कहा शिनचैन? नो वे, कितनी बार का एक्सपीरियंस है? एक बार। मुझे 2 बार। इसी के साथ मुझे लगता है कि सिर्फ मैं ही लीडर बन सकता हूँ। क्या किसी के मन में कोई सवाल है? अगर है तो अभी पूछ लो। सवाल छोड़ो, हमारे पास जवाब भी नहीं।